सो हे गाइस, वेलकम बैक टू चैनल एंड यू आर वाचिंग द फायरफ्लाई किड। सो आई होप आप लोग व्लॉग्स एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज हमारे पास रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350। तो आज चेक करने वाले इसका मतलब पर गियर कितना टॉप स्पीड है। तो लेट्स सी। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग यहीं से। और इसका साउंड तो नॉर्मल बुलेट से अलग है। ये आई गेस BS6 E20 मॉडल। तो लेट्स गो। फर्स्ट गियर ऑलमोस्ट 55, सेकेंड गियर 80, थर्ड गियर लगा दिया मैंने। और ये 5 गियर बॉक्स का है आई गेस। थर्ड गियर 105 आई गेस। फोर्थ गियर लगा चुका हूँ। वन 120 क्रॉस कर चुकी है। वन 125 नहीं 130 के हाँ 125 है। फिफ्थ गियर लगा दिया मैंने। वन 160 का मीटर तो है, देखते कितना जाती है। भाई ये गाड़ी स्टेबल नहीं है कॉर्नर में भाई। मेरी थोड़ी देर के लिए फट गई थी। ये गाड़ी देख रहा हूँ मतलब पूरी बाएं तरफ मतलब दाएं तरफ कटे ही जा रही है। बाप रे बाप। क्या बुलेट 140 जाती है? क्या लगता है 130 तो क्रॉस करने वाली है अभी। 130 क्रॉस कर चुकी। क्या लगता है 140 जाएगी ये? या 130 तक ही लिमिटर है इसका। नहीं 130 तक ही है इसका लिमिटर। इसके ऊपर ये जा भी नहीं रही है। ओके बुलेट मैंने सोचा था 120 तक ही जाते, 130 ठीक है। मेरा एक दोस्त था साहिल, उसने बुलेट में 140 मार के रखा है, नहीं पता कैसे। इसका ऊपर वीडियो भी है, कौन जाने कैसे बनाया था साले ने। चलिए ठीक है। मिरर देखो ना, हिल रहा है गाड़ी नॉर्मली जैसे। रुको, हाँ स्टेबल तो है। जैसे अभी 100 दे दिया, 100 में हाथ छोड़ दे रहा हूँ। नहीं यार ठीक ही है। GT में तो हाथ छोड़ने से बाबा वॉबल होता है जो, बाप रे बाप। चलिए इसका टॉप एंड तो मेरे को मिल गया। तो आई गेस अभी बारिश होने वाली है, टिप टिप बारिश गिर रही है। यहाँ से यूटर्न लेके घर जाता हूँ, नहीं तो भीग जाऊँगा। तो आई गेस आप लोग को ब्लॉग अच्छा लगा होगा। सो आई गेस वीडियो यहीं एंड करना पड़ेगा क्योंकि बारिश होने वाली है। तो यहाँ से मैं यूटर्न ले लूँगा और
बुलेट 350 क्लासिक का आपका टॉप स्पीड 130 है, तो नॉट अ बैड स्पीड फॉर बुलेट, ठीक है भाई। एक चीज़ बोलूँगा, इसका सीट जो है भाई बहुत कंफर्टेबल है, बहुत। तो चलिए आज का वीडियो यहीं एंड कर रहा हूँ, क्योंकि समझ आ गया 130 के ऊपर ये जाने नहीं वाली है, तो खाली पीली इसको भगा के और तेल ख़त्म करके कोई फ़ायदा है नहीं मेरा। तो चलिए आज का व्लॉग यहीं एंड करता हूँ। और बुलेट ओनर और कोई भी हो कि किसने कितना टॉप उठाया, मेरा तो 130 उठाया भाई, उसके ऊपर नहीं गया है। तो आप लोग को अगर टॉप स्पीड ज़्यादा है तो ज़रूर से मेंशन करना कमेंट सेक्शन में। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। सो गाइज़, राइड सेफ, राइड हार्ड, चलो बाय बाय।